नवाज़ सरकार के आपके आशीर्वाद आपके चाहने वाले आपके नाम देवा आपके दरबार में सब हार धीरे नवाज और इनके जरिए जनाब डॉक्टर शिंदे श्रीकांत शिंदे साहब ने जो आपके दरबार में खूब चादर का दोपहर भेजा है सरकार कबूलता फरमाइए महाराष्ट्र के सी साहब एक नाथ शिंदे साहब पे भी गरीब नवाज कदम अता फरमाइए उनकी पार्टी पे कामयाबी अता फरमाई जमीन आत्मा की से को रखी है उनका फैमिया फूसबाज रखी नरेश भारत साहब की भी दर्शन कबूल अता फरमाइए गरीब नवाज इनके जरिए उन्होंने जो आपके दरबार में चादर फूल के तो उनके कबूल अता फरमाई उन सब पे तवज्जो खास बनाए रखी है गरीब नवाज ठाणे व कल्याण येथील लोकसभेचे विजयी उमेदवार यांच्या विजयानंतर लईक फाउंडेशनच्या मुस्लिम बांधवांनी राजस्थान येथील अजमेर शरीफ ख्वाजा गरीब नवाज यांच्या दर्ग्यावर जाऊन चादर चढविली व यांच्या हातून असेच जनसेवेचे कार्य घडावे याकरिता प्रार्थना केली निवडणुकीदरम्यान अनेक कार्यकर्ते आपल्या नेत्याच्या विजयाकरिता विविध प्रार्थनास्थळी काही ना काही मागणं मागत असतात त्यापैकीच एक ठाण्यातील लबईक फाउंडेशन यांनी कल्याण लोकसभेचे उमेदवार श्रीकांत शिंदे व ठाणे लोकसभेचे उमेदवार नरेश मस्के यांच्या विजयाकरिता प्रार्थना केली होती त्यानुसार विजयानंतर आपण अजमेर शरीफ ख्वाजा गरीब नवाज यांच्या दर्ग्यावर चादर चढविण्याकरता जाणार असल्याचे सांगितले होते त्यानंतर कल्याण व ठाणे या दोन्ही लोकसभेचे उमेदवार हे प्रचंड बहुमताने विजयी झाले यानंतर त्यांनी आपला शब्द पाळत राजस्थान येथील अजमेरी शरीफ फ्वाजा गरीब नवाज यांच्या दर्ग्यावर जाऊन चादर चढविली व त्यांच्या भावी राजकीय प्रवासासाठी प्रार्थना केली लबैक फाऊंडेशनच्या या कार्यकर्त्यांना बघून नेत्यांप्रती एकनिष्ठ कार्यकर्त्याची भावना ही कशी असावी याचे उत्तम उदाहरण दिसून येते असलमैलिकम सी अकमल नमस्ते हम लोग अजमेर शरीफ खादा करीम नवाज़ के घर दर, पर खड़े हैं इलेक्शन के जब था अपने थाने में खासदारी का इलेक्शन कर रहा था वो टेमरे हम लोग इलेक्शन की मेहनत में लगे हुए थे तो मेरे मुँह से निकल गया था कि खादे करी नवाज कभी हमारे डॉक्टर साहब डॉक्टर श्रीकांत सिंधे साहब नरेश मस्के साहब भी जीत जाएंगे तो मैं आपके दर पर चादर लेके आऊँगा हम लोग सब बेटे थे तो ऐसी बात निकली थी अल्लाह के एहसान से खादा करी नवाज़ के अपना दुआ से जीत गए तो उसके लिए फिर मुझे जीतने के बाद ऐसा हमेशा फील हो रहा था कि मैंने वादा किया था मैंने नियत किया था छात्र लेके जाऊँ तो हमेशा मेरे को अजमेर की याद आ रही थी या फिर कवाली सुनता था मुझे ऐसा लगता था कि पहुँचना है तो अचानक मैं हम निकले और खाते आद, करीम के दर पर मैं खड़ा हूँ और यहाँ पे अलहमदिल्ला अल्लाह हम डॉक्टर श्रीकांत शिंदे साहब के नाम पे और श्री अपना नरेश मस्की खासदर डॉक्टर नरेश मस्की साहब के नाम पे हम लोग ने आज चादर इधर पेश किए और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहब के नाम पे भी दुआ हुई यहाँ पे और अलहमद लाला अच्छा लग रहा है कि जो नियत हमने किए थी वो नीयत खादेगी नवाज ने पूरी कर दी है और हमने दुआ भी की है कि आइंदा इन श्ला इससे अच्छे और खादेगी नवाज उन पर आसरा रखे और उनके जितनी भी नेक ख्वाहिहिहिशाह पूरी करें जी